Hello, hello everyone, welcome back to my channel The Dusky Mermaid. My name is Manshi Singh and in this video I'm going to review the cheapest epilator I could ever find on internet. It's just for rupees 300. It come in this box, lifelong epilator ready to rock. This is how the box looks. Aur ye epilator hai. And see. How cute is that? It's a cordless epilator. सबसे best बात तो इसकी ये है और ये मैंने लिया था एक week पहले. I've never used an epilator in my life, but I have to purchase one because I am a hairy girl and no salon, nothing were open and I really wanted to get rid of, you know, at least, you know, hair on my arm. It was so cheap, I really wanted to make a video कि क्या ये काम करता है यानी if you should purchase it or not. I epilated this arm. See, it's so smooth. It's been a week and still it's so smooth. There's no hair and there is this arm. See, if you can see the hair. Yep, now you can see. See, I'll show you the contents. ये एक box में ऐसे आया था और इसके अंदर एक white color का box था जो मैंने निकाल के पूरा ऐसा कर दिया है और इसके अंदर के contents I'll show you. Charger. सेकेंड थिंग दिस क्लीनिंग ब्रश. थोड़ा गंदा हो गया और इसमें थोड़े बाल भी फंस रहे हैं क्योंकि मैंने इसको एक बार यूज कर लिया है. दिस क्लीनिंग ब्रश एक्चुअली दिस इज रियली नाइस. इसको बिना खोले ये इसको साफ कर देता है, कहीं कहीं घुस जाता है और आराम से इसके सारे बाल निकाल देता है. तो ये ब्रश खोना मत, अगर ये लेते हो ना तो ये ब्रश खोना मत क्योंकि इसके बिना एपिलेटर साफ नहीं होगा. एंड दिस हेड, ये जो हेड है ये फेस एपिलेशन के लिए है क्योंकि ये काफी बड़ा है. इसको अगर ऐसे ऐसे करोगे ना तो पता नहीं नाक के बाल ही ना उखाड़ दे. तो ये काफी हैंडी होता है इसको लगाने के बाद. इसको एक्चुअली ये रिमूवेबल है, ये जो बड़ा वाला पार्ट है ना. सी, दिस कैन बी रिमूव लाइक दिस. इट्स अ क्लिप ऑन एक्सटेंशन काइंड ऑफ थिंग और उसके बाद यू कैन क्लिप ऑन दिस. सी एंड देन यू कैन फेस एपिलेट. आई हैव नेवर ट्राई टू एपिलेट माय फेस. लेट्स ट्राई इट. आई होप मैं जिंदा बचूं इसके बाद. आई विल बी सेटिंग ऑन लो. Not very painful. A little bit of jerks here and there, but I think my mustache is pretty much gone. Yep, it's pretty much gone, and it took me almost 30 seconds. So now I'm going to show you how I epilate my arm. And how easy it is and how, you know, convenient is it is. Then in the end, I'll summarize the pros and cons. The epilating head. And this is how. It has two settings, medium and fast. This switch and you go like this. This is medium. This is fast. Like for the first time, you know, you go on your hair, it will hurt like hell. The first time I epilated my arm, it was so painful, I literally cried. But then, you know, when I went the second time on the same part, it was pretty less painful. So I'm expecting that I won't feel any pain. Let's just pray. The correct way to epilate is in the direction of the hair. और अपनी स्किन पे दो तीन बार एपिलेटर को फेरना है एंड सी. एपिलेट हो जाएगा. द हेयर ऑन द एपिलेटर सारे रूट्स से निकले हुए हैं. सी, और जो पार्ट है वो कितना स्मूथ हो गया है. I hope you guys were able to appreciate how fast and easy it was. Just ignore this, I have a wound. See, this was so much hairy and I just went like thrice on this area and now it is hairless. And this is the hair that came out. See, ये जो बाल हैं ये अभी मैंने एपिलेटर से क्लीन किए और सारे के सारे रूट से निकले हैं. कोई भी ऐसा नहीं है जो रूट से ना निकला और बीच से टूटा हो. कोई भी बाल बीच में से नहीं टूटा. They all came out of roots. And this area feels really smooth now and it was pretty quite painless also. Maybe I have, you know, grown into this pain now. I know how much it is going to hurt. You know, it hurts almost similar to waxing, nothing much. Done epilating my hand and see, it looks so smooth and
It is a little bit red right now because see, there's a large red patch, but it feels really smooth and silky. About the time it took me to epilate one arm, it took me around 10 minutes because I had a lot of growth, like a lot complete. Now talking about how much time it takes to get charged. ये चार्ज होता है एंड इट विल टेक अ लॉट ऑफ टाइम टू गेट चार्ज. आई विल से टेक्स ऑलमोस्ट 8 to 10 hours टू गेट चार्ज कम्प्लीटली. आफ्टर चार्जिंग इट विल वर्क फॉर ऑलमोस्ट 2 to 3 hours एंड दैट्स मोर देन इनफ टू यू नो दो आर्म्स और दो लेग्स को करने में. पूरा टाइम है 2-3 घंटे बहुत ज़्यादा है. क्लीनिंग इट इज ऑल्सो वेरी इजी. ऑल यू हैव टू डू इज जस्ट प्रेस दिस बटन एंड इट विल गेट रिमूव. देन यू हैव टू डिटैच द हेड एंड यूजिंग द ब्रश. It has a lot of hair in it. Just see, and that's it. It's clean. इसको कभी भी पानी में मत डुबोना, नहीं तो ये खराब हो जाएगा. इसके इंस्ट्रक्शन मैनुअल पे सब कुछ लिखा हुआ है. Summarizing the pros and cons, and I will also come, you know, compare it with the waxing. So starting with the pros first, waxing से painful है या नहीं? ये waxing से ऑलमोस्ट उसके जितना ही पेनफुल है. जस्ट दैट वैक्सिंग को यू नेवर यू नो गेट यूज टू इट. इसके पेन को यू विल गेट यूज टू इट. इतना ज्यादा इसमें दर्द नहीं होता. तो आई थिंक मेरे लिए नो वैक्सिंग से कम पेनफुल एपिलेशन अब. और द सेकेंड प्रो कि ये बहुत ज्यादा कन्वीनियंट है. पार्लर नहीं जाना पड़ेगा. जैसे अभी लॉकडाउन है, लॉकडाउन में सब सैलॉन्स बंद थे, कोई तरीका ही नहीं था कहीं जाने का. सो दिस इज कम्स वेरी हैंडी. इतना छोटा सा है, जस्ट उठाओ उसको, चार्ज करो और एपिलेट कर दो. थर्ड और सबसे बड़ा इसका प्लस पॉइंट क्या है कि ये सिर्फ 300 रुपये का है, सिर्फ 300 रुपीज. और मैंने अभी तक जितने भी एपिलेटर्स देखे हैं, फिलिप्स के, ब्रॉन के, वो सब 2000 से ज़्यादा के ही हैं. आई वोंट से कि वो कम अच्छे होते हैं और ये ज़्यादा अच्छा, ऐसा नहीं. अच्छे तो वो ही ज़्यादा होते हैं, यू नो, वेरी अंडरस्टूड है ये तो. बट इफ़ यू आर समवन हु इज़ न्यू टू एपिलेशन, जिसको पता नहीं कि दर्द होगा नहीं होगा, क्योंकि मेरे काफ़ी फ्रेंड्स हैं जिन्होंने एपिलेटर लिया, एक महंगा, अच्छे से इन्वेस्ट किए उसमें पैसे, और वो उनको इतना ज़्यादा पेनफुल लगा कि वो उसको दोबारा यूज ही नहीं कर पाए. तो आई थिंक एक अच्छी इन्वेस्टमेंट है 300 रुपीज में. जस्ट इसको परचेज करो, देखो यू नो कैसा है, इफ यू गेट यूज टू इट और नॉट, क्या ये आपको एक अच्छा मेथड लग रहा है या नहीं. और अगर नहीं लगता, जस्ट डिस्कार्ड इट, 300 रुपीज ही तो है. नाउ कमिंग टू द कॉन, द ओनली कॉन दैट आई कैन फाइंड इज दैट इट टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम. वैक्सिंग अगर किसी प्रोफेशनल से करवाओ तो वो बहुत फटाफट कर देता है, लाइक 10 मिनट में यू विल बी डन फॉर फुल बॉडी. नॉट फॉर फुल बॉडी बट एटलीस्ट फॉर योर आर्म्स एंड लेग्स बोथ. बट इसके लिए आर्म्स एंड लेग्स को अच्छे से एपिलेट करने के लिए एटलीस्ट यू नीड 30 मिनट अगर आपकी एक अच्छी ग्रोथ है. और स्टार्टिंग में थोड़ा पेनफुल है. स्टार्टिंग में तो वैक्सिंग से ज़्यादा पेनफुल होती है, क्योंकि वैक्सिंग में तो एक झटके में बाल उखड़ जाते हैं. ये एक एक बाल को यू नो ऐसे ऐसे निकालते, तो हाँ स्टार्टिंग में थोड़ा पेनफुल लगता है. आई थिंक यही इसके कॉन्स है, और तो मुझे कोई कॉन मिला नहीं है. दैट्स ऑल फॉर टुडेज वीडियो. आई होप कि मैंने सारे के सारे पॉइंट्स कवर कर दिए हैं. इफ आई एम मिसिंग समथिंग, इफ यू हैव एनी अदर डाउट, जस्ट कॉमेंट डाउन बिलो एंड आई यू नो सॉल्व ऑल योर क्वेरीज. एनी थिंग यू वॉन्ट टू आस्क मी अबाउट दिस एपिलेटर और एनी थिंग एल्स, जस्ट कॉमेंट डाउन बिलो एंड आई रिप्लाई एज सून एज पॉसिबल. यूजली आई रिप्लाई विद इन अ मिनट और 30 seconds. आई एम वेरी फास्ट बिकॉज आई हैव नथिंग टू डू. Follow me on Instagram. My Instagram handle is the Dusky Mermaid. I'll put the link in the description box. Iski link bhi description box mein you'll find easily. And if you like this video, give this video a big thumbs up. Aur agar achhi nahi lagi, to dislike kar do. And I'll see you guys next time. Bye bye.